अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब दोस्त कैसे हैं? ठीक ठाक हैं। जो भी दोस्त मेरे ये वीडियो देख रहे हैं, दोस्तों के साथ शेयर किया करें, लाइक्स किया करें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि आने वाली वीडियो जो है ना आप दोस्तों के तक पहुंच सके। ये कस्टमर का ये कहना है कि ये गाड़ी चलते चलते मेरी गाड़ी बंद हो गई है, उसके बाद जो है ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। और ये 2014 मॉडल है, ग्रैंडी है, सन रूफ वाली है, आप ये चेक कर सकते हैं। ठीक है, ये गाड़ी चलते चलते बंद हो गई है। फिर हमने इलेक्ट्रीशियन बाहर से अरेंज किया है, अरेंज करके इलेक्ट्रीशियन को चेक करवाई है। तो वो ये कहता है कि इसके जो है फ्यूल पंप को उसने ड्रैग कर दिया है, जिसकी वजह से वो गाड़ी तो स्टार्ट हो गई है, लेकिन वो कहते हैं कि हम प्रॉपर इसका वायरिंग का काम करवाना चाहते हैं कि इसके किस चीज़ के अंदर मसला है। तो वो हम चेक करेंगे। सबसे पहले हम चेक करेंगे कि इस इलेक्ट्रीशियन ने कौन सा काम जो ड्रैग किया है, ड्रैग करने के बाद गाड़ी स्टार्ट हो गई है, वो कौन सी वायर ड्रैग की है वो भी आपको बताएंगे। सबसे पहले वो चेक करेंगे। ये फ्यूज़ बॉक्स के ऊपर आप चेक कर सकते हैं, सी ओपन रिले जो है नंबर 1 है। ये वाली हमने रिले चेक करनी है। ये इस फ्यूज़ बॉक्स के मुताबिक हमने रिले चेक करनी है। रिले इसके अंदर ये लगी हुई है। इसके अंदर हम चीज़ चेक करेंगे कि क्या क्या चीज़ आ रही है। और ये जो ये सामने आप बैटरी की वायर देख रहे हैं, ये जो है इसके साथ लगाते हैं तो गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। अगर इसको डिस्कनेक्ट करते हैं तो गाड़ी बंद हो जाती है, मतलब फ्यूल आना बंद हो जाता है। तो ये अभी हम लगाएंगे, लगा के गाड़ी स्टार्ट करेंगे। ये आपके सामने ये हमने लगा दी है, वायर लगा दी है और ये रिले ही लगाई है। रिले लगा के हम स्टार्ट करेंगे तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। ये हम गाड़ी स्टार्ट करने लगे हैं, ये गाड़ी स्टार्ट कर रहे हैं, क्रैंक कर रही है, गाड़ी स्टार्ट भी हो जाएगी। ये आप चेक कर सकते हैं। अभी गाड़ी जो है ना बिल्कुल स्टार्ट ही नहीं हो रही और वायर ब्रेक लगाने से गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही। ये हमने वायर डिस्कनेक्ट किया, डिस्कनेक्ट करके फिर गाड़ी स्टार्ट किया, स्टार्ट नहीं हो रही थी। अब फिर हमने कनेक्ट कर लिया ये वायर, लेकिन सेल्फ लगा रहे हैं फिर भी गाड़ी स्टार्ट। वो जो इलेक्ट्रीशियन ने चीज़ ड्रैग की है वो हम चेक करेंगे क्यों ड्रैग की है। ये हम स्विच ऑन कर रहे हैं, गाड़ी तो स्टार्ट नहीं हो रही थी क्योंकि उसका पंप ड्रैग था, जिसकी वजह से वो थोड़ा सा लंबा सेल्फ ले रही थी, उसकी वजह से नहीं स्टार्ट हो रही थी। अभी हमने इग्निशन ऑन किया और चेक करते हैं वो वायर लगा के आया कि उसके साथ ड्रैग फ्यूल पंप हुआ है या वैसे हुआ है, ये चेक करते हैं। ये तार हम इसके साथ कनेक्ट करेंगे और इधर फ्यूल चेक करेंगे। वो आप चेक कर सकते हैं, ये सामने ये फ्यूल ड्रैग कार। जब इस तार को हम कनेक्ट करते हैं तो ये वाली रिले ऑन होती है, ये रिले ऑन होती है तो उसका फ्यूल जो है आना शुरू हो जाता है डायरेक्ट। इसको होना चाहिए जब गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो उस वक्त ये फ्यूल आना चाहिए, लेकिन ये चेक कर सकते हैं आप, ये वैसे ही फ्यूल आ रहा है। वो ये चेक कर सकते हैं जब इस तार को ये ड्रैग हो रहा है, मतलब इग्निशन ऑन करते हैं तो पंप ऑन हो जाता है, इसकी वजह से पंप जल सकता है। तो इसको हम प्रॉपर कंप्यूटर वाइज जो कंप्यूटर का सिग्नल होता है उसके साथ ऑपरेट करवाएंगे पंप को, क्योंकि ये उसने ड्रैग किया हुआ है, जिसकी वजह से फ्यूल इसका बार बार फ्यूल पंप जल जाता है। इसको हम अब प्रॉपर अपने मुताबिक करेंगे, वायरिंग के मुताबिक करेंगे। ये हम EWD सबसे पहले चेक करेंगे, उसके अंदर एक IG का करंट होगा, वो वाला एक चेक करना है, और एक जो है मेन करंट होगा। एक नंबर के अंदर IG का करंट होगा और दूसरी के अंदर भी जो है ना IG का EFI का, ये EFI का करंट होगा। EFI 25 एम्पेयर का मेन का करंट होगा, जो EFI ऑपरेट होगी, रिले ऑपरेट होगी। रिले ऑपरेट करने के बाद इसके अंदर जो है और सी ओपन रिले के 2 नंबर तार के अंदर वो EFI मेन रिले का करंट आएगा। और 3 नंबर तार के 1 नंबर तार के अंदर IG2 रिले का करंट आएगा। ये 2 करंट आएंगे, ठीक है। 5 नंबर के अंदर एक EFI मेन फ्यूज़ का करंट आएगा, रिले का, EFI रिले का 5 नंबर के अंदर करंट आएगा। और एक जो है वो आएगा IG2 रिले का 1 नंबर के अंदर आएगा करंट। ये 2 करंट हम चेक करेंगे। उसके बाद एक फ्यूल पंप को जा रही है, जो 3 नंबर वायर है वो सीधी फ्यूल पंप को जा रही है, उसको हम डायरेक्ट करंट देंगे, आया कि वो ऑपरेट हो रहा है या नहीं हो रहा है। इधर इस फ्यूल पंप की इस जो वायरिंग है इसके अंदर कोई ट्रैकर या कोई चोर स्विच तो इंस्टॉल नहीं है,
वो भी हम चेक करेंगे। और उसके बाद एक जो है उसका पल्स जो है 2 नंबर वाला रिले का 2 नंबर के अंदर, वो आपका कंप्यूटर के अंदर से होके आएगा। ये भाई एक वायर आप चेक करेंगे आया कि ये वायर कहीं से डैमेज तो नहीं है, जिसकी वजह से इस जो फ्यूल पंप रिले है उसके ऊपर बैटरी ग्राउंड नहीं आ रहा हो। ये हम चेक करेंगे ये 2 नंबर वायर के अंदर, क्योंकि अभी हम जब ये ड्रैग करते हैं, ये वाली वायर ड्रैग करते हैं तो ये फ्यूल पंप ऑन हो जाता है, मतलब ये वाली लाइन ओके है। और EFI मेन रिले का जो करंट है 5 नंबर वो भी ओके है। उसके बाद 1 नंबर जो EFI का 1 नंबर वायर है वो भी ओके है। मतलब मसला है तो 2 नंबर वायर के अंदर मसला है, वो हम चेक करेंगे इस रिपेयर मैनुअल के ज़रिए EWD के। ये 2 नंबर वायर इधर से जा रही है, रेड कलर की वायर है। ये कंप्यूटर की कौन सी नंबर ग्रिप के अंदर जा रही है? ये कंप्यूटर का A नंबर ग्रिप है, उसकी 21 नंबर तार के अंदर जा रही है। ये वायर हम चेक करेंगे, अगर ये वायर ओके होगी तो फिर कंप्यूटर के अंदर मसला होगा, अगर ये वायर दरमियान से ब्रेक होगी तो फिर जो है इसके वायर हम ओके करेंगे। ये एक कनेक्टर है, कंप्यूटर का छोटा कनेक्टर है, उसकी 21 नंबर तार है और रिले की 2 नंबर तार के अंदर जा रही है। ये आप चेक कर सकते हो, 2 नंबर तार C ओपन रिले के ऊपर जा रही है। ये वाली वायर हमने चेक करनी है मल्टीमीटर के साथ। ये वाला ग्रिप हम उतारेंगे, ये A वाला ग्रिप है कंप्यूटर का, इसकी 21 नंबर वायर के अंदर हम चेक करेंगे कि आया कि ये रिले से जो अर्थ कंप्यूटर जो अर्थ रिले को दे रहा है, ये वाला अर्थ ओके है या नहीं है। ये वाली वायर इस कंप्यूटर से वायर जा रही है रिले को, जो बॉडी ग्राउंड दे रहा है कंप्यूटर रिले को, वो वाला हम चेक करेंगे कि आया कि ये कंप्यूटर अर्थ रिले को दे रहा है या नहीं दे रहा है, या वायर ब्रेक है या कंप्यूटर के अंदर मसला है, ये हम चेक करेंगे। ये कंप्यूटर का एक कनेक्टर है, ये 40 कनेक्टर है, इसकी 21 नंबर तार के अंदर हम चेक करेंगे ये रिले के अंदर जा रही है या नहीं जा रही। ये कंप्यूटर का ग्रिप है छोटा A40 और इसकी 21 नंबर तार हम चेक करेंगे कि ये C ओपन रिले के अंदर जा रही है या नहीं जा रही। ये कंप्यूटर का कनेक्टर है, A कनेक्टर है, इसकी 21 नंबर वायर है, ये आप चेक कर सकते हैं 21 नंबर वायर है। और ये रिले है, रिले की जो पिन वाला पॉइंट है एक, ये 4 पॉइंट है और ये एक वाला पॉइंट है इसकी, और इसके अंदर एक नाब लगाई है और एक 21 नंबर के अंदर लगाई हुई है। और मल्टीमीटर के साथ चेक कर रहे हैं, ये आप चेक कर सकते हैं, ये बीप आ रही है, लेकिन ये वायर ओके है, मतलब कोई कंप्यूटर के अंदर मसला है। लेकिन हम इस फ्यूज बॉक्स को खोलेंगे, खोल के चेक करेंगे कि आया कि इसके अंदर वायर के दरमियान में ब्रेकर तो नहीं लगा हुआ, ब्रेकर या ट्रैकर कोई लगा हुआ या चोर स्विच लगा हुआ, कभी कभी वो ऑन हो जाता हो और कभी कभी ऑफ हो जाता हो। ये फ्यूज़ बॉक्स खोलेंगे, खोल के फिर चेक करेंगे कि इसके अंदर ट्रैकर तो नहीं है। अगर ट्रैकर ना हुआ तो फिर मतलब कि इसकी वायरिंग भी क्या फिर इस कंप्यूटर के अंदर मसला है। लेकिन अभी हम ये खोलेंगे, खोल के चेक करते हैं कि इसके अंदर वायर ब्रेक तो कहीं नहीं है, ट्रैकर दरमियान में तो नहीं लगा हुआ, ये चीज़ें चेक करेंगे। ये हम फ्यूज़ बॉक्स ओपन कर रहे हैं, ओपन करके चेक करते हैं कि इसके अंदर वायरिंग के अंदर मसला है या नहीं। ये फ्यूज़ बॉक्स ओपन कर रहे हैं तो कंप्यूटर का क्या वो बहुत ये रेड कलर की वायर है और ये नीले कलर की है, इसके अंदर रेगुलेशन का करंट आ रहा है। और ये रेड कलर की जो वायर है ये आपकी कंप्यूटर के अंदर जा रही है। ये बिल्कुल ओके है, इसके अंदर कोई ट्रैकर नहीं लगा हुआ। ये जिसने ड्रैग की इलेक्ट्रीशियन ने वो ड्रैग हुई है, लेकिन ट्रैकर इसके अंदर नहीं इंस्टॉल है। तो ये इसके कंप्यूटर के अंदर ही मसला है, जो इसको बॉडी ग्राउंड, इस रिले को बॉडी ग्राउंड नहीं दे रहा। तो ये कंप्यूटर इसको बॉडी ग्राउंड नहीं दे रहा, जिसकी वजह से ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। अभी इसका फ्यूल पंप ड्रैग किया हुआ है। गाड़ी का 2015 मॉडल गाड़ी का CU है, इसके अंदर मसला है 89661-0ZG00, ये पार्ट नंबर है। ये छोटे ग्रिप वाला कंप्यूटर है, इस कंप्यूटर के अंदर मसला है, जिसकी वजह से ये कंप्यूटर जो है ना बॉडी ग्राउंड जो है वो रिले को नहीं, C ओपन रिले को ग्राउंड नहीं दे रहा, जिसकी वजह से वो C ओपन रिले जो है हम स्विच ऑन करेंगे। स्विच ऑन करके चेक करेंगे कि
सी ओपन रिले के अंदर कौन कौन से करंट आता है। ये इग्निशन ऑन किया है, इग्निशन ऑन करने के बाद आगे हम चेक करेंगे कि कौन कौन से करंट आ रहे हैं सी ओपन रिले के अंदर। ये मल्टीमीटर की एक वायर हम इधर लगाएंगे बॉडी ग्राउंड, और ये सामने मल्टीमीटर है 12 वोल्ट पे लगा हुआ है, और इसके अंदर हम सी ओपन रिले जो है उसका हम ये ओपन रिले है उसके अंदर चेक करेंगे। ये इसके अंदर कोई वोल्ट नहीं आ रहा है, और ये दूसरी नंबर वायर है इसके अंदर चेक करेंगे कि इसके अंदर 12 वोल्ट आ रहे हैं या नहीं है। ये 2 नंबर वायर है, इसके अंदर आप चेक कर सकते हैं कि ये 12 वोल्ट आ रहे हैं, ये 12 वोल्ट आ रहे हैं। दो पिनों के अंदर रिले के अंदर रिले के 2 पिनों के अंदर जो है ना 12 वोल्ट आने चाहिए। एक के अंदर आ रहे हैं और एक ये दरमियान वाली है, दरमियान वाली इसके अंदर भी आप चेक कर सकते हैं कि 12 वोल्ट आ रहे हैं। और ये जो कोने वाली जो है कनेक्टर है, ये पॉइंट है, ये वाला रिले सो पंप को जा रहा है, और ये वाला जो है ये रिले का जो पॉइंट है 5 नंबर ये पॉइंट है, ये कंप्यूटर की 21 नंबर तार के अंदर आ रहा है। ये हम सलब लगाते हैं, और सलब लगाएं। एक मिनट रुक। अभी ये बॉडी प्लस के साथ टर्मिनल के एक स्लाइड की वायर हमने टर्मिनल के प्लस के साथ लगाई हुई है, और दूसरी जो वायर है वो आपके जो पॉइंट है 5 नंबर रिले का पॉइंट है उसके साथ लगाई हुई है। सलब लगाओ। ये स्लाइड ऑन होनी चाहिए। कंप्यूटर इस रिले को ग्राउंड देना चाहिए, लेकिन ग्राउंड नहीं दे रहा। मतलब इस कंप्यूटर के अंदर फॉल्टी है, इसको बाहर के इलेक्ट्रीशियन ने किसी ने मेन करंट दिया है, जिसकी वजह से वो कंप्यूटर को बैकअप गया और कंप्यूटर जल गया है। तो लिहाजा जो भी काम करवाएं वो प्रॉपर कंपनी मेंटेन करवाएं, सही किसी अच्छे बंदे के पास जाएं ताकि आपको ज़्यादा नुकसान ना हो। अभी ये बाहर इलेक्ट्रीशियन के गलत करंट देने से इसका गाड़ी का कंप्यूटर जल चुका है, जिसकी वजह से ये ग्राउंड कंप्यूटर जो है ना सी ओपन रिले को ग्राउंड नहीं दे रहा, और कंप्यूटर अब चेंज होगा या इसको रिपेयर करेंगे। लेकिन हमारे पास रिपेयर वाला सिस्टम हम नहीं करते, ये कंप्यूटर चेंज ही होगा। तो ये इसके अंदर बॉडी ग्राउंड आना चाहिए जब गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो 5 नंबर पिन के ऊपर, लेकिन ये नहीं आ रहा। इसको हम अब डायरेक्ट बैटरी के साथ करेंगे। ये मैंने डायरेक्ट बैटरी के साथ अभी कर रहा हूँ, ये डायरेक्ट बैटरी के साथ किया है, और ये आप चेक कर सकते हैं कि ये करंट आ रहा है, ये ठीक है, ये बॉडी ग्राउंड आ रहा है। जो कंप्यूटर ने देना था वो हमने डायरेक्ट बैटरी के साथ दिया है। अब ये डायरेक्ट तो हमने कर दिया है, लेकिन ये डायरेक्ट करने के नुकसानात ये हैं कि आपका जो गाड़ी का फ्यूल पंप है वो जल्दी जलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आप इग्निशन ऑन करेंगे तो वो कुछ सेकंड के बाद जो है ना इग्निशन ऑन रहेगा और फ्यूल पंप बंद हो जाएगा। लेकिन अभी जब इग्निशन आप ऑन करेंगे तो ये भी रिले भी ऑन रहेगी और अंदर जो पंप है वो भी ऑन होगा, जिसकी वजह से वो प्रेशर बनाता रहेगा और ज़ोर लगा के वो फ्यूल पंप जलता रहेगा। इसलिए अगर इससे फ्यूल पंप को बार बार चेंज करने से पहले ही अगर उसको नहीं चेंज करवाना तो फिर आपको कंप्यूटर ही चेंज करवाना पड़ेगा। अगर कंप्यूटर नहीं चेंज करवाते तो फिर ये आपको वो जो है हर 6 महीने के बाद आपको फ्यूल पंप चेंज करवाना पड़ेगा। तो जो भाई मेरी ये वीडियो देख रहे हैं दोस्तों के साथ शेयर किया करें, लाइक किया करें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि आने वाली वीडियो जो है आप दोस्तों तक पहुंच सके। अभी हम इसको लगा के रिले को लगाएंगे, रिले को लगाने के बाद गाड़ी स्टार्ट करेंगे, फिर आपको चेक करवाएंगे कि आया कि गाड़ी स्टार्ट होती है या नहीं होती। अभी ये गाड़ी स्टार्ट करो, ये गाड़ी स्टार्ट है आपके सामने, लेकिन ये बॉडी ग्राउंड जो है हमने डायरेक्ट बैटरी के साथ दे दिया। ये नुकसानदेह भी हो सकता है, जिसकी वजह से ये गलत काम है। आप कस्टमर को यही बताएं कि ये कंप्यूटर चेंज करें या इसको रिपेयर करवा लो, क्योंकि ये दोबारा इसके पंप डालने पड़ेंगे। जो फ्यूल पंप है वो जलना शुरू हो जाएगा, उसके बाद फिर गाड़ी स्टार्ट नहीं है। अभी माशाल्लाह आपके सामने गाड़ी स्टार्ट है, लेकिन ये अल्ट्रेशन हुई है, इस अल्ट्रेशन को नहीं करना चाहिए।
ओके, अल्लाह हाफिज़।